संगीत का माहौल होता है। सभी भूत और चुड़ैल खुशियां मना रहे थे। इस भूतिया नगरी में एक चुड़ैल की शादी होने वाली होती है। तभी चुड़ैल मिलकर चुड़ैल रागिनी को हल्दी लगाने लगती हैं। अरे वाह रागिनी चुड़ैल, तुम तो भला की खूबसूरत लग रही हो। तो स्वरागिनी को खूबसूरत बोलकर उसकी बेइज्जती कर रही है। स्वरागिनी के जितनी भयानक चुड़ैल पूरे भूतिया नगरी में कोई भी नहीं है। मैं पूरे भूतिया लोक में सबसे भयानक और सबसे डरावनी चुड़ैल हूँ। मेरी शादी में सबसे ज्यादा धमाल मचेगा। चुड़ैल अपनी शादी को लेकर बहुत ज्यादा खुश होती है। चारों तरफ चुड़ैल की शादी के ढोल नगाड़े और शहनाई बज रही होती है। एक तरफ चुड़ैल की हल्दी होती है तो दूसरी तरफ चुड़ैल की मेहंदी की रस्म होने लगती है। अरे लगाओ लगाओ मेहंदी लगाओ, और मेरी मेहंदी में मेरे होने वाले पति का नाम भी लिखना, ताकि मेरा पति मेरी मेहंदी देखकर खुश हो जाए। चुड़ैल अपनी शादी को लेकर इतनी खुश थी कि उसका ध्यान किसी की तरफ नहीं था। वहीं दूसरी तरफ चुड़ैल की कुछ सहेलियां आपस में बातें करने लगती हैं। अरे इसकी तो किस्मत ही खुल गई, जिससे इसकी शादी हो रही है वो भूत सबसे ज्यादा शक्तिशाली है। और तो और तुम्हें पता है, कुछ ही समय में हम सबका लीडर भी बनने वाला है। सारी शक्तियाँ और सारी ताकत उसी के हाथ में होने वाली है। अरे ये तो मेरे नसीब में होना चाहिए था। उस भूत से मेरी शादी होनी चाहिए थी, ना कि इस रागिनी से। मैं उसके लायक हूँ। अपनी सहेलियों की ऐसी बातें रागिनी आराम से सुन लेती है और वो उनके पास आती है और उनसे कहती है, तुम्हें क्या लगता है कि तुम यहाँ पर कड़ी कड़ी मेरी बुराइयां करती रहोगी और मुझे तुम्हारी कोई भी बात सुनाई नहीं देगी? अरे वो तो खुशी का माहौल है, मैं तुमसे कुछ नहीं कहना चाहती। भला इसी में है कि तुम दोनों अपना मुंह बंद रखो। मेरी शादी हो रही है तो उसकी खुशियां मनाओ, नहीं तो मेरी शादी की बारात में तुम सभी की आतिशबाजियां उड़ा दूंगी मैं। रागिनी चुड़ैल से सभी चुड़ैलें डरती थी, इसलिए वो अपने अपने कामों में लग जाते हैं। ऐसे ही कुछ ही दिनों में सारे फंक्शन पूरे हो जाते हैं और भूतों की भूतिया बारात भी जोर शोर से आने लगती है। तभी भूदेव अपनी भूतिया बारात और भूतिया दोस्तों के साथ पूरी तरह से आतिशबाजियां करता हुआ आता है। ओए धुमत तड़क दिन, धुमत तड़क दिन, धुमत तड़क दिन, धुमत तड़क दिन, ओए धुमत तड़क दिन, धुमत तड़क दिन, धुमत तड़क दिन, धुमत तड़क दिन। लो भैया, ओम फो पूरे दुर्राटे काट रहे हो। सभी मेरे बिना नाचोगे क्या? अरे मेरे साथ नागिन डांस करो, नागिन डांस। बिच्छू मेरे नैना बड़ी जहरीली आँख मारे, कम सिम कमरिया साली एक ठुमके झलक मारे, नोट हजारों के कुल्ला चिट्टा कराने आई, हुस्न की तिल्ली से बीड़ी चिल्लम जलाने आई, आई चिकनी चमेली चुपके अकेली पौआ चढ़ा के आई। अरे नाच बसंती नाच, हम कुत्तों के सामने नहीं नाचेगी तो फिर किसके साथ नाचेगी? अरे छोड़ो मेरी कलाइयाँ, मैं तो मेरे गब्बर के सामने नाचूंगी। बसंती, इन कुत्तों के सामने नाची तो मैं तेरी बोटी बोटी कर दूंगा। तो मेरी है और सिर्फ मेरे साथ नाचेगी। अबे हट, पड़ा आया मेरे साथ नाचने वाला। मेरी मर्जी, मैं नाचूं या ना नाचूं, मैं जाऊं या ना जाऊं, मेरी मर्जी। बसंती, आज अगर तूने ड्रामे दिखाए तो मैं तुझे मुर्गी बनाकर धरती पर भेज दूंगा। लेकिन भूदेव, मैं तो बसंती नहीं मोहिनी हूँ। अच्छा तो ये बात है, मेरी बसंती कहाँ है? तभी वहाँ पर बसंती भूदेव की घोड़ी के सामने नाचती हुई आती है। ओ जब तक है जान जानी जहां मैं नाचूंगी। अरे नाच बसंती नाच, आज तो तू नाच कर ही रहेगी। आज अगर तू नहीं नाची तो मैं तेरी मुर्गी बना दूंगा। शीशे का था दिल, मेरा पत्थर का जमाना था, दिल तोड़ दिया, हाय दिल तोड़ दिया। भूदेव अपनी बग्गी पर बैठकर गाना गाता है। नीचे है बाराती, आगे बैंड बाजा, चुड़ैल खोल दरवाजा, देख आया तेरा दूल्हे राजा। भूदेव अपनी बारात को चुड़ैल के घर के पास ले आता है, जिसके बाद सभी भूतिया लोग और भूदेव के सारे दोस्त मिलकर कई सारे बम पटाखे जलाने लगते हैं, जिसके बाद आसमान में पूरी तरह आतिशबाजी फैल जाती है। चारों तरफ बम पटाखे जलते हुए नजर आते हैं। चुड़ैल शादी के जोड़े में तैयार हो रही होती है और वो खुशी के मारे अपने घर के बाहर आती है और अपने दूल्हे भूदेव को देखकर नाचने लगती है। तभी रागिनी की सहेली उससे कहती है, सच धज के मैं जरा बन ठन के बाढ़ चलाऊंगी नैनन के, आईना जरा निहार लूं, खुद अपनी नजर में उतार लूं। मैं तो सज गई रे सजना के लिए, मैं तो सज गई रे सजना के लिए। अरे अरे, सज संवर तो ली, अब अपनी बारात का स्वागत तो कर। मेरे भूदेव की आई है बारात, रंगीली होगी रात, मगन मैं नाचूंगी। चुड़ैल बारात को देखकर नाचने लगती है। वहीं दूसरी तरफ आकाश में फुल आतिशबाजियां चलने लगती हैं। रागिनी अपने भूदेव से कहती है,
चाहे कुछ भी हो जाए, आज भूतिया नगरी में आतिशबाजियां बंद नहीं होनी चाहिए, क्योंकि रागिनी और भूदेव की शादी है। आज की रात आतिशबादियां होंगी। अरे मेरे भूतिया बच्चों, रुकना नहीं, आसमान में मेरी रागिनी के नाम के बम पटाखे जला दो। भूदेव के कहते ही उसके भूतिया दोस्त और भूतिया परिवार आसमान में और ज्यादा आतिशबाजियां शुरू कर देता है। आखिरकार मेरा सपना सच हो ही गया। मैं चाहती थी कि मेरी शादी में इतनी आतिशबाजियां हों, इतनी आतंकवादियां हों कि पूरी भूतिया नगरी जगमगा उठे। जरा देखो तो सही, चारों तरफ आतिशबाजियों से पूरा आसमान खिल उठा है। तभी जोर जोर से नगाड़े, ढोल, ताशे और बैंड बाजा बजने लगता है, जिसके बाद भूदेव रागिनी के पास आता है और उसका हाथ पकड़कर कहता है, चलो मेरी होने वाली चुड़ैल पत्नी, अब हम लोगों को अपनी आगे की शादी की रस्में पूरी कर लेनी चाहिए। तभी भूदेव अपने आसपास देखने लगता है और कहता है, अरे मेरी बसंती कहाँ है? बसंती, तू किसी भी बिल में छुपी है, फटाफट बाहर आ जा। आज मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा। अगर तूने मेरे फेरे तक नाच रोका तो तुझे मुर्गी बनाकर धरती लोक पर भेज दूंगा। भूतों की आई है बारात, रंगीली होगी रात, मगन मैं नाचूंगी। बसंती नाच रही है, फेरे शुरू करो। एक तरफ बसंती नाच रही होती है तो दूसरी तरफ भूदेव अपनी पत्नी चुड़ैल का हाथ पकड़कर मंडप में बैठ जाता है, जिसके बाद मंडप में बैठा हुआ पंडित भूतिया मंत्र पढ़ता है। ओम ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे नमः, ओम ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे नमः, ओम ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे नमः। अब भूत और भूतनी फेरे के लिए खड़े हो जाइए। रागिनी और भूदेव दोनों फेरे लेने के लिए खड़े हो जाते हैं, जिसके बाद भूदेव रागिनी का हाथ पकड़कर उसके साथ 3 फेरे ले लेता है, जिसके बाद पंडित उन दोनों से कहता है, अब अपनी भूतनी आगे चलेगी और भूत पीछे। पंडित के इतना कहते ही रागिनी आगे चलती है और भूदेव पीछे चलता है, जिसके बाद वो अपने बाकी के 4 फेरे और ले लेते हैं। फेरे संपन्न हुए, अब तुम दोनों की शादी हो गई, जाओ और मौज करो। भूदेव खुशी के मारे अपनी चुड़ैल पत्नी को गले से लगा लेता है, जिसके बाद वो अपने सभी दोस्तों से कहता है, अरे बस करो, आतिशबाजियां ही करते रहोगे। अब अपनी भाभी को डोली में बिठाओ और इन्हें घर ले चलो। भूदेव अपनी बारात के साथ अपनी चुड़ैल पत्नी को डोली में बिठा लेता है और उसे अपने साथ ले जाने लगता है। तो इस प्रकार से एक चुड़ैल और एक भूत की आतिशबाजियों के साथ शादी संपन्न हो